कभी तुम्हारे कानों में भी बिना वजह ऐसी आवाज आती है? सोचो ये होता क्या है। इसे टिनिटस कहते हैं। जब हम कोई साउंड सुनते हैं तो कान उस साउंड को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदलकर ब्रेन तक भेजता है। इस प्रोसेस में एक इम्पोर्टेंट पार्ट होता है कोक्लिया। इसके अंदर छोटी छोटी हेड सेल्स होती है जो साउंड के वाइब्रेशंस के अकॉर्डिंग हिलती है और सिग्नल बनाती है। लेकिन जब हम लंबे समय तक तेज आवाजों को सुनते हैं तो ये हेड सेल्स डैमेज हो जाती है। उसे समझ ही नहीं आता कि कोई आवाज है या नहीं, और इसी कंफ्यूजन में हमें वो अनोइंग टू वाली आवाज सुनाई देने लगती है।